गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर ऑन द टॉपिक 7.2। वी आर कंटिन्यूइंग द चैप्टर 7। चैप्टर 7 इज ऑफ परसेंटेज। विच चैप्टर वी आर डूइंग? परसेंटेज। एंड फॉर टुडे आवर टॉपिक इज टू कन्वर्ट परसेंटेज इनटू फ्रैक्शन एंड परसेंटेज इनटू डेसिमल नंबर्स, राइट? फ्रैक्शन नंबर्स and decimal numbers. In previous videos, we have already studied about how to convert fraction number to percentage and decimal number to percentage. 7.1 exercise में हमने क्या study किया था बेटा, कि हम fraction number को percentage में कैसे convert करेंगे? By multiply 100%, right? 100% के साथ मल्टीप्लाई करके। एंड इन दिस वीडियो वी विल स्टडी अबाउट कि हम परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करें एंड परसेंटेज टू डेसिमल। सो सिंपली व्हाट वी हैव टू डू, डिवाइड द परसेंटेज बाय 100। परसेंटेज को हमें 100 से डिवाइड करना है। एंड व्हेन we have to convert percentage to decimal, then also be the same. तो भी क्या होगा? Same. Divide by 100. And we drop the percentage sign. Right? देखो, आप percentage number को convert कर रहे हो, it means कि वहाँ पे percentage का sign तो होगा ही होगा. Same यहाँ पे भी होगा. तो हम क्या करेंगे? उसको drop करेंगे, उसको leave करेंगे. सी, हमें परसेंटेज का साइन तब मिला था जब हमने क्या किया था, नंबर को या किसी भी फ्रैक्शन को 100% से मल्टीप्लाई, राइट? अब ये जो परसेंटेज का साइन है, ये आपको रिमूव करना है। तो आप परसेंटेज का साइन कब रिमूव कर सकते हो? व्हेन यू डिवाइड द नंबर, द फ्रैक्शन और डेसिमल डिवाइड बाय 100, राइट? क्योंकि हमारे पास परसेंटेज तो ऑलरेडी गिवन है, इसलिए हम क्या करेंगे, हम नंबर्स को 100 से डिवाइड करेंगे टू रिमूव द परसेंटेज, राइट? एंड टू फाइंड द परसेंट, देन वी विल मल्टीप्लाई विद 100। क्लियर? नाउ कम टू द फर्स्ट क्वेश्चन। फाइंड द फॉलोइंग परसेंटेज विच इज लाइक दिस। A part is 7% of 500, right? See, हमें इस percentage को remove करना है बेटा। Find the following percentage means कि 7% of 500, कि 500 का 7% how much, right? So percentage sign को remove. If we remove the percentage sign, it means divide with 100, right? Now, board mass mein second, O stands for off, and off means multiply, right? With 500, because 500 is given. Aapko simply number ko simplify karna hai. Dekho, 7% hai. हम परसेंटेज का साइन रिमूव करेंगे, मींस डाउनसाइड 100 कम, ऑफ मींस मल्टीप्लाई बाय 500 एज इट इज। नाउ 20 कट बाय 20, द नंबर आर 7 मल्टीप्लाई 5 विच इज 35, राइट? सो 7% ऑफ 500 इक्वल्स टू 35। नाउ बी पार्ट, 10% ऑफ 1200, 10% ऑफ 1200, अगेन रिमूव द परसेंटेज साइन, देन डाउनसाइड 100। वंस अगेन आई टोल्ड यू ना, कि अगर आप यहां से परसेंटेज का साइन रिमूव करते हैं तो डिवाइड में 100 आएगा। अगर आपको आंसर परसेंटेज में फाइंड आउट करना है, सो यू विल डू मल्टीप्लाई, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई एंड 1200 एज इट इज। जीरो कट बाय जीरोस,
Now 10 multiply 12, which is equals to 120, which is equals to 120, right? So 10% of 1200 is 120. Now C part, 12% of 6500. Now we have to find that 12% of this. Again percentage sign remove karo. 12 by 100. Of means multiply. 6500. 0 cut by 0. 0 cut by 0. Now we are having 12 multiply with 65. Right? Now multiply. 65 multiply with 12. 2 5s are 10. 1 goes carry. 2 6 are 12 and 1 13. Multiply 1 multiply with 5. 5. 1 multiply with 6. 6. 0. 3 plus 5. 8. 6 plus 1. 7. So what comes? 780. So 12% of 6500 equals to 780. Right? Now D part, 15% of 8000. 15% of 8000, again 15 by 100 of multiply with 8000. 0 cut by 0, 0 cut by 0. 15 multiply 80. See, when we multiply a number with the multiple of 10, 80 10 ka multiple hai, right? To hum kya karenge? Write 0 as it is. Now multiply 15 8 za 15 1 za 15, 15 2 za 30, 15 3 za 45, 15 4 za 60, 15 5 za 75, 15 6 za 90, 15 7 za 105 and 15 8 za 120. So what come here? 120 and 10 as it is. So 15% of 8000 is 1200. Right? Now E part, 20% of 40,000. 20% of 40,000. Now again remove the percentage sign downside. 100 come of multiply 40,000 as it is. 0 cut by 0. 0 cut by 0. Now 20 multiply 400, again they both are the multiple of 10. So hum na count the number of zeros. 1 2 3 1 2 3 2 4 is 8. The answer is 8000. So 20% of 4000 equals to 8000. Right? Now F part 35% of 56,000. Right? Again percentage sign remove karo. Of means multiply. 56,000. 0 cut by 0. 0 cut by 0. Number are 36 multiply 560. Again this is the multiple of 10. Multiply both the number and you will get the answer. Now G part, 40% of 72,500. Same like that, 40 by 100 of means multiply 72,500. 0 cut by 0, 0 cut by 0.
योर विश, अगर आप यहाँ से ज़ीरो को कट करना चाहो आप यहाँ से भी ज़ीरो को कट कर सकते हो। सो नंबर आर 4 × 7 = 5। सो 4 × 5 = 20, 2 goes carry, 4 × 2 = 8 and 2 = 10, अगेन 1, 4 × 7 = 28 and 1 = 29। सो 40% ऑफ 72,500 इक्वल्स टू, एंड वन मोर ज़ीरो हेयर, इट इज़ 40, दैट इज़ 29,000, राइट। आफ्टर जी कम टू एच पार्ट, 56% ऑफ 80,600, सेम 56 डिवाइड बाय 100, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, अगेन 1 0 कट बाय 1 0, 1 0 कट बाय 1 0। नाउ 56 मल्टीप्लाई 806, मल्टीप्लाई द नंबर एंड यू विल गेट द आंसर, राइट। आफ्टर एच पार्ट, आई एंड जे पार्ट दैट आर लाइक दिस, आई पार्ट 75,000 ऑफ 5,20,000, सो 75/100 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, सी बेटा 5,20,000, ज़ीरो कट बाय ज़ीरो, ज़ीरो कट बाय ज़ीरो, सी बेटा अमाउंट कैन बी बिग, राइट, अमाउंट कैन बी बिग लाइक दिस 5,20,000, बट द पैटर्न विल बी द सेम। आपको सिंपली क्या करना है, परसेंटेज साइन को रिमूव करो, परसेंटेज साइन रिमूव करोगे देन इट कम्स डाउन साइड 100, राइट, नीचे क्या जाएगा 100, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई एंड सिंपल नंबर। सो नाउ द नंबर लेफ्ट इज 75 × 5,200, नाउ यू विल मल्टीप्लाई एंड गेट द आंसर। आफ्टर आई पार्ट दैट इज जे, 80% ऑफ 8,40,000, राइट, सी अमाउंट इज बिग बट एज आई टोल्ड यू द पैटर्न विल बी द सेम। हम अब क्या करेंगे, परसेंटेज साइन रिमूव एंड डाउन साइड 100 कम 40,000, अगेन चॉइस इज योर, अगर आप यहाँ ज़ीरो कट करना चाहो यू कैन कट हेयर ऑल्सो एंड यू कैन कट हेयर ऑल्सो, राइट। नाउ द नंबर लेफ्ट इज 80 × 8,400, राइट, सी बोथ आर द मल्टीपल ऑफ 10, सो फर्स्टली काउंट द ज़ीरोज 1 2 3, 1 2 3, नाउ मल्टीप्लाई 84 विद 8, 8 4 = 32, 3 भी एज कैरीज, 8 8 = 64, 64 and 3 = 67, सो दैट इज 6,72,000। क्लियर अबाउट हाउ टू कन्वर्ट द परसेंटेज और हाउ टू फाइंड दिस परसेंटेज ऑफ दिस मच अमाउंट, नाउ यू कैन इजिली फाउंड, अब आप इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं कि 20% ऑफ 100, 20% ऑफ 500 लाइक दिस, राइट। नाउ कम टू सेकेंड क्वेश्चन, 64% ऑफ द 300 एम्प्लॉयज ऑफ अ कंपनी आर लेस देन 25 ईयर्स ऑफ एज, हाउ मैनी एम्प्लॉयज ऑफ एज लेस देन 25 ईयर्स डज द कंपनी हैव, सी अगेन दे आर टेलिंग अस दैट 64% ऑफ 300 एम्प्लॉयज, सो टोटल एम्प्लॉयज आर, द स्टेटमेंट विल बी लाइक दिस, सेकेंड क्वेश्चन, फर्स्ट वी विल राइट टोटल एम्प्लॉयज, हाउ मैनी 300, राइट, employees less than 25 years, employees, this is E,
less than 25 years of age equals to how much? 64%, right? So now number of employees, less than 25 years of age equals to, if I found 64% of 64% of 300, right? 300 का जो 64% है वो क्या है? Employees less than 25 years. So now again same pattern, 64/100 multiply 300, 0 cut by 0, 0 cut by 0. Now which is left, 64 multiply 3, that is 3 4s are 12, 1 goes carry, 3 6s are 18 and 1 90. So how many? 192 employees, right? That out of 300, 192 employees are of age less than 25 years, right? क्योंकि उन्होंने परसेंटेज गिवन था कि 64% आउट ऑफ दिस. सो हम फाइंड आउट कर सकते हैं लाइक वी हैव डन द फर्स्ट क्वेश्चन, राइट? सो फर्स्ट आप क्या लिखोगे? टोटल एम्प्लॉयज 300, एम्प्लॉयज लेस देन 25 इयर्स ऑफ एज 64%, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज लेस देन 25 इयर्स ऑफ एज इक्वल्स टू 64% ऑफ 300, दैट इज 192 employees, right? Now, third question. A student scored 52% marks in a test of 200 marks. Again, total marks given to you, percentage given to you. How many marks did the student score? Right? Now, we have to find the score. It will be like this. Third question, total marks, that is 200, right? Scored percentage, because it is given in percentage, so you will write here scored percentage, that is 52%. So scored marks or scored equals to score, how many marks did the student score? The scored marks, see यहाँ पे percentage given था, यहाँ पे हम marks find out कर रहे हैं. 52% of 200, right? Now remove the percentage sign. 52/100 multiply with 200. Again 0 cut by 0, 0 cut by 0. 2 2s are 4, 2 5s are 10. So how many he scored? 104 marks, right? Same like if percentage is given to you, you can find the answers. So now question 4 will be, population of a small city is 1,35,950, right? Total population is 1,35,950. 22% population are children. 22% of the population are children. So how many children does the city have? This will be like this. Now, question number 4. Total population, how much? 1,35,950.
राइट चिल्ड्रन, टू परसेंट ऑफ पॉपुलेशन, 2% ऑफ पॉपुलेशन। सी बेटा, व्हेन यू आर मेकिंग द स्टेटमेंट्स, जब भी आप क्वेश्चंस के स्टेटमेंट बनाएं तो जैसे जैसे आपको जो जो चीज़ें गिवन हैं उनको उसी ऑर्डर में लिखते चलो। देखो स्टार्टिंग में हमें टोटल पॉपुलेशन गिवन थी, फर्स्ट लाइन वी हैव डन, सेकेंड 22%, सॉरी आई राइट हेयर टू, 22% ऑफ पॉपुलेशन आर चिल्ड्रन, सो चिल्ड्रन इक्वल्स टू 22% ऑफ पॉपुलेशन। नाउ वी हैव टू फाइंड नंबर ऑफ चिल्ड्रन, क्या फाइंड आउट करना है हमें, नंबर ऑफ चिल्ड्रन विच इज गिवन टू यू 22% ऑफ पॉपुलेशन मीन्स दैट वन 1,35,950, राइट। सो व्हाट वी डू, सेम परसेंटेज रिमूव करोगे डाउन साइड क्या आएगा 100, नाउ दिस 1,35,950, जीरो कट बाय जीरो। नाउ वी आर हैविंग 22/10 मल्टीप्लाई विद 13,595। इफ आई कट द नंबर बाय टू, 2 डिवाइड बाय 2 1, 2 डिवाइड बाय 2 1, and 2 5s are 10, right? Now the number are 11/5 multiply 13595. 5 1s are 5, now the divide by 2, 5 2s are 10, 3, take 5 down, 5 7s are 35, 5 1s are 5, 5 9s are 45. आप इसको डिवाइड करके भी चेक कर सकते हैं, 11 मल्टीप्लाई 2719, राइट। नाउ मल्टीप्लाई द नंबर, सो मल्टीप्लाई इट, 2719 डिवाइड बाय मल्टीप्लाई विद 11, सो सेम 9 9 प्लस 1 10 1, 7 8 and 9, 7 plus 2 9, and this, so which is equals to 29,909. So how many children are there? 29,909, right? Now question number 5, a consignment has 8,000 items, so total consignment are 8,000 items. If 35% of the consignment has been delivered, so now it will be like this. That will be fifth question. Total items are 8,000. Now 35% of the consignment has been delivered. So delivered equals to 35%. Now how many items have been delivered? Now we have to find the number of items. Kya find out karna hai hame? Number of items, which is 35% of consignment means items 8,000. 35%, remove the sign, comes 100. Of means multiply, and 8,000, 2 0 cut by 2 zeros. Now 35 multiply with 80, which is equals to 0 as it is. 8 5s are 40, 4 goes carry, 8 3s are 24, 24 plus 4 28. So how many? 2800 items. So how many items delivered? 2800, right? Now question number 6, it is expected that a machine would produce 2% defective items. How many percent? 2%. How many items out of
20,000 आइटम्स प्रोड्यूस बाय दिस मशीन आर एक्सपेक्टेड टू बी डिफेक्टिव. सी बेटा, क्वेश्चन क्या है कि कोई भी एक मशीन है, जब भी वो आइटम्स प्रोड्यूस करती है, मीन्स आप उस मशीन के हेल्प से जब आइटम्स बनाते हैं, तो वो फिक्स है कि 2% जो होंगे उसमें से दैट आर डिफेक्टिव. वो फिक्स्ड है कि जो आप कितने भी आइटम्स वहाँ पे प्रोड्यूस करो उस मशीन की हेल्प से, डिफेक्टिव रेट इज 2%. सो इफ आइटम्स प्रोड्यूस 20,000 फ्रॉम दैट मशीन, देन वी हैव टू फाइंड द नंबर ऑफ डिफेक्टिव पीस, राइट? परसेंटेज ऑलरेडी गिवन टू यू. सो वी हैव टू फाइंड द 2% ऑफ 20,000, राइट? क्योंकि हमें पता है कि जो डिफेक्टिव रेट है वो फिक्स है, दैट इज 2%. सो नाउ द क्वेश्चन बी लाइक दिस. क्वेश्चन 6. सो फर्स्ट, टोटल आइटम्स हाउ मेनी? 20,000, राइट? नाउ डिफेक्टिव आइटम्स, डिफेक्टिव आइटम्स दैट इज इक्वल्स टू 2%, 2% ऑफ द टोटल आइटम. सो नाउ नंबर्स, नंबर ऑफ डिफेक्टिव आइटम, नंबर ऑफ defective items that is equals to 2% of 20,000, right? 2% of 20,000, so it will be like this. Percentage remove karoge downside 100, 20,000, 0 cut by 0, 0 cut by 0, now that is 2 multiply 200, which is equals to 400 items. So if the machine produced 20,000 items, out of that 400 items will be defective. How many items will be defective? 400, right? This is fixed. Now question number 7, filling the blanks. 25% of 53 equals to 53% of dash. Now come to these types of questions. So this is question number 7. The 25% of 53 equals to 53% of 25. See, they both are equal, and how they come I will tell you. First of all, look at the fill-ups. 12% of 24 equals to 24% of 12. See, numbers opposite हो गए, right? जैसे हमने properties of addition में किया था कि हम numbers का अगर order change करते हैं then the product will be the same. So same like this, मैंने numbers का order change किया है but answer क्या होगा? Same. So 9% of dash equals to 63% of 9. So 9% of 63 equals to 63% of 9. Dash percentage of 29 equal 29% of 45. So what come here? 45. E part, 17% of dash equals to 29% of dash. So number missing kya hai yahan pe? 29 and there 17. See, number inhi mein se hoga, right? Same आएंगे. This I will tell you. Now we will check part B. हम B parts check करते हैं. See, 12% of 24. Percentage का sign remove करो. 100 कम. 24. 2 5s are 10, 0. 2 6s are 12. 2 3s are 6. 2 2s are 4. 2 5s are 10. Which is equals to 24. I am writing it here. 3/25, right? Equals to, मैंने यहाँ पे 24 किया है, 24/100, percentage sign remove करो, of means multiply. Now 2 6 are 12,
2 5 10 0, 2 3 6 2 2 4 2 5 10. Now 24 मल्टीप्लाई 3 by 25, राइट। देखो ऑर्डर दोनों में सेम है, सो 5% ऑफ 50 एंड 50% ऑफ 5 सेम आएगा, लाइक दिस 12% ऑफ 24 इक्वल्स टू 24% ऑफ 12। हमने यहाँ पे सिर्फ ऑर्डर चेंज किया है, आंसर विल बी द सेम, राइट। नाउ 8th क्वेश्चन, कन्वर्ट द फॉलोइंग टू डेसिमल। अब हम डेसिमल परसेंटेज को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, इट विल बी लाइक दिस। 8th क्वेश्चन, फर्स्ट पार्ट 12%, अगेन 12 by 100, किस में कन्वर्ट कर रहे हैं हम परसेंटेज को, डेसिमल में। सी ऑलरेडी आई टोल्ड यू डाउन साइड हाउ मेनी जीरोस, 1 2, हम लास्ट से डिजिट काउंट करेंगे, 1 2 1 and 2, आई पुट डेसिमल हेयर। इट इज वेरी इजी टू कन्वर्ट द परसेंटेज इनटू डेसिमल। सी सॉरी, हेयर ए पार्ट इज गिवन टू यू, बी पार्ट 25%, राइट। परसेंटेज का साइन रिमूव करेंगे हम, क्या आएगा डाउनसाइड 100। सो डाउनसाइड 2 zeros, काउंट 2 digit, 1 2, एंड पुट डेसिमल, राइट, डेसिमल 2 5। सी पार्ट 34%, 34 by 100, अगेन डाउनसाइड हाउ मेनी जीरोस, 1 and 2 1 and 2। डी पार्ट 45.5%। सी 45.5, हम क्या रिमूव कर रहे हैं परसेंटेज, सो डाउन साइड क्या आएगा 100। नाउ सी बच्चे, यहाँ पे ऑलरेडी कितनी जीरोज हैं, 2, एंड 1 decimal आई एम ऑलरेडी हैविंग। अब मुझे इस डेसिमल को फर्दर आगे करना है 2 digits, द आंसर विल बी डेसिमल 4 5 5। वो कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे डेसिमल के बाद एक डिजिट ऑलरेडी प्रेजेंट है, सो मुझे कंप्लीट को डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो मैं इस डिजिट को भी काउंट करूँगी, एंड डाउन साइड नंबर ऑफ जीरोस 2, सो 2 plus 1 digit 3, सो कितने डिजिट्स के बाद डेसिमल आएगा, 3 digits के बाद। सी लुक वन मोर क्वेश्चन, ई पार्ट 57.5%, राइट, सेम करो 57.5% का साइन रिमूव करो 100। अब हमें नंबर को किस में कन्वर्ट करना है, डेसिमल में, बट एज यू सीन 1 decimal इज ऑलरेडी प्रेजेंट हेयर, एंड डाउन साइड 2 zeros, 1 plus 2 3, सो डेसिमल 5 7 5, बिकॉज टोटल डिजिट्स आर हेयर 3, राइट। नाउ एफ पार्ट 6.24%, सॉरी परसेंटेज गिवन, और परसेंटेज यू कैन से परसेंटेज का साइन रिमूव करो, डाउन साइड 100। सो सी डेसिमल गिवन है आपको, डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट्स 1 and 2, एंड डाउन साइड जीरोस 2, सो 2 plus 2 4, इट मीन्स हाउ मेनी डिजिट वी रिक्वायर टोटल 4, सो बट वी आर हैविंग 1 2 and 3 digits हमारे पास है, तो हम क्या करेंगे, एक जीरो पुट करेंगे, 6 to 4 डेसिमल। अब आप जीरो यहाँ लगाओगे या फिर डेसिमल 6 to 4 0 करोगे, दिस विल बी करेक्ट, दिस विल बी रोंग। आप जीरो को आगे लगा सकते हो, तो डिजिट कितनी हो जाएंगी हमारे पास, 1 2 3 4। डेसिमल में नंबर्स के बाद अगर आप जीरो लगाते हो, इट डजेंट कंटेन अ वैल्यू। आई ऑलरेडी टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो कि बेटा अगर आप डेसिमल के बाद जीरो पुट करते हैं, देन दैट नंबर कंटेन नो वैल्यू, राइट। सो आफ्टर ई जी पार्ट 0.7%, अगेन परसेंटेज का साइन रिमूव करो, डाउन साइड क्या आएगा 100,
हंड्रेड डाउन साइड हाउ मेनी जीरोस, टू, एंड हेयर डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स है, वन, सो वन प्लस टू थ्री, थ्री डिजिट्स हमें रिक्वायर है, बट हमारे पास कितने डिजिट्स हैं, वन एंड टू, सो व्हाट आई विल डू, आई पुट वन मोर जीरो राइट टू मेक इट थ्री. नाउ एच 0.8%, सेम परसेंटेज का साइन रिमूव करो, 100 आएगा. आफ्टर डेसिमल वन डिजिट, वन प्लस टू हाउ मैनी, थ्री, सो वट आई डू, अगेन आई पुट डेसिमल, वन मोर जीरो आई एड हेयर, एंड जीरो एंड एट इज ऑलरेडी देयर राइट. सो नाउ आफ्टर एच आई पार्ट, विच इज वेरी इजी, 195%, राइट. सेम परसेंटेज का साइन रिमूव करो, 100, यहाँ पे कोई डेसिमल नहीं है, सो नंबर ऑफ जीरोज आर टू, इट मीन्स वन एंड टू, डेसिमल 95, राइट. आफ्टर आई जे पार्ट 205%, सेम परसेंटेज का साइन रिमूव करो, 100 आएगा. क्वेश्चन में आपको कोई भी डेसिमल गिवन नहीं है, तो हमें कितने डिजिट रिक्वायर होंगी, टू, सो वन एंड टू, सो 2.05. दिस इज अबाउट टू कन्वर्ट परसेंटेज टू डेसिमल राइट. सो टुडे वी हैव कवर आवर टू टॉपिक्स, दैट इज परसेंटेज टू फ्रैक्शन एंड परसेंटेज टू डेसिमल. नाउ हेयर आवर चैप्टर 7 विच इज ऑफ परसेंटेज इज ओवर, एंड टुमोरो वी विल डू द वर्कशीट ऑफ दिस.